सर, गोली मारने से पहले आप लोगों को परमिशन लेनी पड़ती है किसी से? जैसे जब मैं राष्ट्रीय राइफल्स में पोस्टेड हूँ, मैं एक कंपनी कमांडर हूँ, मेरा एक कंपनी AOR एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उसके अंदर मेरा काम बिल्कुल क्लियर है, एंटी टेररिज्म ऑपरेशंस मुझे करने। तो अगर मेरे सामने टेररिस्ट आ रहा है, मेरे पास भारत सरकार ने पावर दी हुई है, मुझे अधिकार और जिम्मेदारी दी हुई है, मेरी चार्टर ऑफ ड्यूटीज है, मेरे को हथियार और एमुनिशन दिया है, मैं किसी से क्या पूछूंगा? इट्स वेरी सिंपल। मेरे को ट्रेनिंग दी हुई है, मुझे जुडिशियसली डिसाइड करना है और एक्शन लेना। और हमारा एक्शन बड़ा सिंपल होता है, टेररिस्ट को न्यूट्रलाइज करना। तो वो आएगा, हम उसको ठोकेंगे।